हेलो फ्रेंड्स, ये ना मैं बता रही हूँ जो क्रैक हील्स होते हैं, पेन होते हैं, नी पेन्स होते हैं, उसके लिए ये ना मैंने ले लिया है। ये जो पत्ता गोभी होते हैं ना, उसके पत्ते, तो इसके ऊपर ना मैं आप वो ना क्या कर सकते हैं, डायरेक्ट हल्दी और वो लगा सकते हैं, सरसों का तेल, एक एक चीज़ करके मैंने दोनों चीज़ों को ये मिक्स करके ना इसके ऊपर ऐसे लगा लूँगी। और जो अपने जो हील्स होती हैं वो इसके ऊपर डाल के रात को बांध के सो जाना। मैंने एक वीडियो देखी थी, मैंने ट्राई किया, सच में इससे बहुत आराम मिला। थोड़ा सा जायफल भी घिस के डाल सकते हैं, है तो मेरे पास नहीं है। लास्ट वीडियो में मैंने यूज़ किया था, मैं वीडियो नहीं बना पाई थी। ये देखो, ये हो जाएगा ना ऐसे ऐसे करके ना, बस पैरों में बांध देना है, ऐसे करके ना पैरों को बांध देना है। कुछ लोगों के मैसेज आ रहे हैं कि चला कैसे जाएगा, ये कैसे होगा। तो फ्रेंड ऐसा कुछ नहीं है, ऐसे लगा के सो जाओ। डेली लगाना है, एक दिन छोड़ के आप लगा सकते हैं और बहुत ही रिलीफ मिलता है। ये देखो फ्रेंड्स, ऐसे करके फ्रेंड्स ये ऐसे बन जाएगा और बहुत अच्छी नींद आएगी इससे आपको।